ओम नमो नारायण। ओम गुरुवे नमः। आज मैं आपको एक खांसी के लिए उपाय बताने वाला हूँ। अंत तक देखते रहिए, क्योंकि देखिए मुझे एक समझाना नहीं आता तो मेरी बातें आगे पीछे होती रहती है। इसका उपयोग, ये पत्ता है, इसको हमने छाया में सुखा रखा है। बरसात का मौसम में तो धूप भी दिखाना पड़ता है, फंगस वगैरह ना लगे, लेकिन कोशिश ये रहती है कि छाया में सुखाया जाए। तो इसका हमें कैसे उपयोग करना है, देखिए छोटे बच्चे हों, अधिकतर छोटे बच्चों को प्रॉब्लम होती है, बुजुर्ग को होती है जो खांसी है की प्रॉब्लम है। इसमें हम लोग करते क्या, जैसे ही खांसी होता है तो हम लोग टैबलेट ले लेते हैं, दवाइयाँ ले लेते हैं, जिससे कि खांसी सूख जाती है। खांसी सूखने के बाद क्या होता है कि बलगम धीरे धीरे गाढ़ा हो जाता है। अगर बाहर ना निकले, पहले सफ़ेद होगा, फिर पीले में होगा, तो इस तरीके से गाढ़ा होते जाता है और लास्ट में चिपचिपा और पीला हो जाता है, जो कि सीने में दर्द, सिर में दर्द और गले में दर्द बहुत परेशान करता है। अगर हमारा कफ अंदर जम गया है तो बहुत परेशान करता है। तो उसको निकालने के लिए क्या चाहिए, देखिए अक्सर क्या हम लोग जैसे ही खांसी वगैरह होता है तो तुरंत दवाई ले लेते हैं, जिससे कि वो कफ बाहर निकला नहीं निकला इस पर ध्यान नहीं देते हैं, लेकिन वो अंदर सूख गया और वो हमेशा परेशान करेगा। धीरे धीरे आपके फेफड़ों को जाम भी करता है और ये जाके आगे धीरे धीरे प्रॉब्लम बढ़ जाती है। तो जब तक बलगम बाहर निकलेगा तब तक आपको खांसी बार बार आती रहेगी। अगर आप कोई खांसी के लिए कफ सिरप लेते हैं तो वो दवा तो देगी, लेकिन फिर उसके बाद फिर छोड़ते ही फिर चालू हो जाएगी। और बच्चों के साथ यही होता है। और बच्चों का कफ बनना चाहिए। कफ बनने से बच्चों का दिमाग बढ़ता है। मैं पहले भी एक दो वीडियो में बता चुका हूँ। तो बलगम बनना कोई बुरी बात नहीं है, बनना चाहिए। और कफ बनेगा, नाक निकलेगी, तभी समझिए कि मस्तिष्क का विकास होता है। तो उसका ये एक तरीके से बोले तो वेस्टेज है जो बाहर निकलता है। कुछ भी चीज़ हमारा शरीर या कोई भी नेचर में कुछ भी उत्पन्न होता है या पैदा होता है तो उसके साथ कुछ ऐसी चीज़ें भी होती है जो हानिकारक होती है। तो इसी तरीके से कफ समझ लीजिएगा। ये तो बच्चों के केस में हो गया। अगर बड़े बुजुर्ग हैं तो उसमें क्या है कि देखिए उनके दमा या उस टाइप का हो जाता है, खांसी वगैरह तगड़ी हो जाती है, उनके थूक में या लार में या कफ में खून आता है, तो उसमें भी ये काम करेगा। और इसको हम अड़ूसा के नाम से जानते हैं, लोग बासा भी बोल देते हैं, बासा ले, बासा वृष्ट वगैरह सब आता है। तो हम देखिए जब इसका आसा वृष्ट बनाते हैं, काम करता है, तो हम इसके ताज़े पत्ते ले लें तो बहुत बढ़िया है। इसके पौध भी हमारे पास अवेलेबल हैं, तो अपने गमले में भी लगा सकते हैं। और ये इस तरीके से सूखा पंचांग भी, पंचांग तो नहीं कहूँगा, ये पत्ते ही कहूँगा, क्योंकि पत्ते और मुलायम तने हैं, तो इसको लेकर के हम उपयोग कर सकते हैं। करना क्या होता है, ये मैंने दे रखा है, बुजुर्ग व्यक्ति को भी दिया है, तो उन पर भी मुझे अच्छा रिजल्ट मिला था। तो इसमें क्या है कि इसको हम ले लेंगे 5 ग्राम इसका चूर्ण बना लेंगे, या फिर इसको ही साबुत लेकर के इसको हमें क्वाथ बना लेना है या काढ़ा बना लेना है। और जब काढ़ा गुनगुना रहेगा, जब उसको हम नीचे उतार लेके छान लेंगे, तो उसमें हमें शहद मिलाना है, आधा चम्मच या 1 चम्मच स्वाद के अनुसार, या फिर खांसी की तीव्रता के अनुसार मिला सकते हैं। और उसको सुबह शाम पीना है। तो ये धीरे धीरे बलगम को पतला करके बाहर निकाल देता है। और अगर ज़्यादा आपको लगता है तो इसमें कोई नुकसान होने की संभावना है, तो इसमें 1-2 काली मिर्च भी आप डाल सकते हैं। और ये रहा इस केस में। लेकिन अगर बच्चों को जैसे बुखार आ रहा है और मंद मंद बुखार रहता है, बार बार बुखार आ जाता है खांसी के साथ साथ, तो इसमें आप गिलोय और बादशाह के पत्ते या इसका सूखा पत्ता लेकर के भी काढ़ा बना सकते हैं। उसमें थोड़ा सा अदरक डाल दीजिए, 1-2 काली मिर्च डाल दीजिए और गुड़ डाल के पका सकते हैं। गुड़ डाल के पका करके उस काढ़े को भी हम दे सकते हैं बच्चों को चाहे बड़ों को। इसके 2 तरीके हैं, या तो इसको काढ़ा तैयार करने के बाद शहद मिला लीजिए या साथ में ही गुड़ डाल दीजिए। तो दोनों तरीके से आप दे सकते हैं और उसका रिजल्ट आपको मिलेगा ही मिलेगा। और स्वस्थ व्यक्ति भी अगर इसके चाय के रूप में सप्ताह में 1-2 दिन लेता है तो कोई इसका नुकसान नहीं है, बल्कि ये तो गर्भवती मतलब महिलाओं के गर्भाशय से संबंधित रोगों में बहुत ही लाभदायक है। जिनको बार बार रक्त आता है, मतलब रक्तस्राव होता है, महीने में 4-5 बार डेट हो रहा है या कंटिन्यू चल रहा है, टाइम पीरियड रक्तस्राव का ज़्यादा हो गया, तो उसमें भी ये काम करता है। ऐसा इसके बारे में ज्ञात है, मेरा अनुभव तो नहीं है, लेकिन खांसी और दमा के मरीजों का तो अनुभव है। लेकिन ये महिलाओं के लिए भी बहुत फ़ायदेमंद है, तो इसका हम चाय के रूप में भी इस्तेमाल कर सकते हैं। तो आप करिएगा।
और अगर किसी का स्वानुभूत कोई अच्छा उपाय है तो ज़रूर शेयर करिएगा। उनका बहुत बहुत धन्यवाद रहेगा, बहुत बहुत आभार रहेगा, ताकि लोग सही तरीके से सही चीज़ ले सकें। मेरा इस वीडियो का मकसद है कि लोगों तक पहुँचे कि अड़ूसा घर में लगाएं और समय पड़ने पर उसका उपयोग करें। एकदम से हैवी डोज या मतलब जो शरीर को नुकसान पहुंचाने वाले उसी उनका सेवन ना करें। हल्की जड़ी बूटियों का उपयोग करते हुए बच्चे का स्वास्थ्य बनाए रखें, लाभ लेते रहें। इन्हीं सब शुभकामनाओं के साथ जय हिंद, जय भारत, जय आयुर्वेद, जय प्राकृतिक माता की।